इस बड़े से शहर में एक छोटा सा बंदर रहता था। नाम था मंकी बाबू। गरीब था, लेकिन मेहनत करना उसकी आदत थी। उसका सबसे सच्चा दोस्त था पैरट, जो हर वक्त उसका साथ देता। पैरट लोगों को बुलाता और मंकी बाबू ईमानदारी से काम करता। जब मंकी बाबू थक जाता, पैरट कहता, मैं हूं ना दोस्त। शहर बड़ा था, लेकिन उनकी दोस्ती उससे भी बड़ी।